Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. हेलो फ्रेंड, नमस्कार। माय यूट्यूब चैनल अजीत पंडित मोबाइल रिपेयरिंग। मैं हूं आपका अजीत। देखिए फ्रेंड, आज एक हमारे पास ये है जो मोबाइल देख रहे हैं आप, ये आईटेल का कीपैड फ़ोन है, जो कि इसमें चार्जिंग की प्रॉब्लम है। हम अब इसको कैसे रिपेयर करेंगे आपको इस वीडियो में बताएंगे। देखिए फ्रेंड, ये चार्जिंग नहीं होता है तो आपको पहले यहाँ से इसमें चार्जिंग पिन कनेक्ट करके यहाँ से इसको वोल्टेज चेक करना है। तो ये यहाँ पर वोल्टेज आ रही है तो आगे की कोई कंपोनेंट में चेक करके आपको यहाँ से यहाँ तक, देखिए ये इसमें वोल्टेज आ रही है, यहाँ पर वोल्टेज नहीं आ रही है तो आपको यहाँ से कुछ करना है। यहाँ पर पहले आप वोल्टेज चेक कीजिए। ये यहाँ पर नहीं वोल्टेज आ रही है, यहाँ से जंपर कर दीजिए, आपका चार्जिंग का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। हमने जो यहाँ पर किया था तो जो इसकी चार्जिंग कनेक्टर है इसी में प्रॉब्लम है, इसलिए हम पहला स्टेप जो चार्जिंग कनेक्टर है इसको रिप्लेस करेंगे। तब इसके बाद जब हमारा प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तब आगे की यहाँ से हम जंपर करके देखेंगे इसको। ठीक है फ्रेंड, चलिए पहले हम इसको रिप्लेस कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड, मैंने यहाँ पर इसमें थोड़ा पेस्ट लगाएंगे और वाटर गन से इसको रिमूव करेंगे चार्जिंग कनेक्टर को। बाद में हम इसमें जो कनेक्टर नया है वो इसमें लगाएंगे। ठीक है फ्रेंड, चलिए। देखिए फ्रेंड, मैंने चार्जिंग कनेक्टर पर पेस्ट लगा लिया है। अब वाटर गन से इसको रिमूव करेंगे। चलो हम वाटर गन को चालू करते हैं और इस कनेक्टर को रिमूव करते हैं। देखिए फ्रेंड, वाटर गन की 350 टेम्परेचर पर रखना है और जो एयर है वो आप 2 से 2.5 पॉइंट तक रख सकते हैं। चलो हम इसको अब रिमूव करते हैं। देखिए फ्रेंड, मैंने जो चार्जिंग कनेक्टर है इसको रिमूव कर लिया। अब इसको थोड़ा सा वॉश करेंगे, बाद में हम इसमें नया कनेक्टर लगाएंगे। देखिए फ्रेंड, मैंने यहाँ पर इसको वॉश कर लिया है जहाँ पर चार्जिंग कनेक्टर का पिन है। अब इसमें थोड़ा सा हम सोल्डिंग वायर से इसको साफ़ करेंगे और इसमें नया कनेक्टर लगाएंगे। ठीक है फ्रेंड, चलिए आगे की वीडियो
शुरू करते हैं। इसमें बैटरी कनेक्टर लगाने के लिए हम थोड़ा सा इसमें पेस्टर लगाएंगे और इसको यहाँ से जो हमारा पिन है वो प्रॉपर इसमें कनेक्ट हो बैटरी कनेक्टर में। इसको थोड़ा सा साफ कर लेते हैं। ठीक है फ्रेंड, हाँ जी देखिए फ्रेंड, मैंने यहाँ से इसको साफ कर लिया। अब जो ये नया कनेक्टर है ये हम इसमें लगाएंगे। ठीक है फ्रेंड, इसको आप यहाँ से पापा मैंने दही दे दे।